Hello students, so welcome back. As you all know that we are going through the topic of excretion, and we have already completed the topic of excretion in human beings, and excretion in animals is pending, but our today's topic is excretion in plants. Have you ever seen a plant excreting out? The answer is no, but yeah, plants also excrete. What do they excrete? Plants produce several waste products during their life processes. The major waste products are water, carbon dioxide, and oxygen. As you know, in the process of photosynthesis as well as respiration, the water is the main product that is formed. So water is a byproduct, or we can say that it is a waste product. Carbon dioxide is another gas that is required for the plants, for the respiration, for the photosynthesis, but it is a waste product of respiration. Oxygen is required by us and also by plants for the process of respiration, but is a byproduct of photosynthesis. Now, these wastes are excreted through the stomata and the lenticels. Of course, we know that the stomata and lenticels are the pores that are present on the plant surface for the excretion of plants. Now, we know that plants store some waste products in their leaves which fall off. अब हम आ जाते हैं इस चीज पे कि पत्ते झड़ते हुए सबने देखे हैं. प्लांट्स हमेशा लीव्स अपनी शेड करते हैं. The leaves are also the dead parts of the plants. The twigs are also the dead parts of the plants. And the bark. Bark is also a dead part of the plant जो remove हो जाती है. ठीक है, dead मतलब waste. अब जो चीज dead हो गई उसमें plant क्या करता है, अपने सारे waste product उसमें भेज देता है and further क्या करता है, excretion करता है. In this way, the excretory products of plants are present in the dead leaves or dead parts of the plants that a plant shed it off. Plant उसको अपने से अलग कर देता है. Either that is a leaf, either that is a twig, either that is a bark. उसमें बहुत सारा जो waste product होता है वो accumulated होता है. Now, wastes such as gums and resins are stored in the old xylem. Now, हमने देखा है कि देखो first product हो गया जो waste वाला. First waste product of plant is oxygen. That is also very useful to us. Next waste product of a plant is carbon dioxide. That is useful to the plant itself. Plant se plant khud hi CO2 ko use kar leta hai. Next are the dead leaves and bark. Ab डेड लीव्स एंड बार्क की बात करें तो हम डेड लीव्स एंड बार्क को बहुत ही अच्छा फ्यूल का सोर्स मान के यूज करते हैं. वी नो दैट डेड लीव्स एंड बार्क आर ग्रेट सोर्स ऑफ फ्यूल टू अस. नाउ द लास्ट थिंग इज दैट अदर वेस्ट प्रोडक्ट्स इंक्लूड रेजिन्स, गम्स एक्सेप्टा. हम सबने सुना है कि गम्स है वो भी प्लांट से मिलते हैं, रेजिन्स है वो भी प्लांट से मिलते हैं, पेपर है वो भी प्लांट से मिलता है, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो प्लांट से मिलती हैं. ये भी प्लांट्स के एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है जो हमारे लिए यूजफुल होते हैं, बट प्लांट्स इनमें अपना एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है जो वो भेज देती है. अब देखो, एक्सक्रीशन basically is of nitrogenous wastes.
नाइट्रोजीनस वेस्ट बनते कहाँ से है? प्रोटीन्स से बेसिकली, है ना, या डाइजेशन ऑफ फूड से। अब देखो अगर प्लांट्स में डाइजेशन ऑफ फूड ही नहीं हो रही है, उसमें तो बन ही सीधा सीधा स्टार्च रहा है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से सीधा कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोहाइड्रेट ही वो स्टोर कर रहे हैं, एंड द सिंपल फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो वो एसिमिलेट कर लेते हैं अपने आप, ठीक है। फिर भी जो नाइट्रोजिनस वेस्टेज है वो कैसे बनते हैं? फ्रॉम द डेड सेल्स, क्योंकि पता है कि डीएनए है वो प्लांट्स में भी होता है और एनिमल्स में भी होता है, तो थोड़ा बहुत जो नाइट्रोजिनस वेस्ट होता है दैट इज बेसिकली ड्यू टू डेड सेल्स, एंड डेड सेल्स को जो प्लांट्स होते हैं वो डायरेक्टली ही एक्सक्रीट आउट कर देते हैं, ठीक है। अब कोई चीज एक्स्ट्रा, कोई मिनरल एक्स्ट्रा प्रेजेंट है तो वो भी क्या कर देते हैं, वो डेड लीव्स में, जो लीव्स डेड हो जाती है, जो सूख जाती है, जो गिरने वाली होती है, उसमें प्लांट्स क्या कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं। तो दिस इज द बेसिक एक्सक्रीशन इन प्लांट्स। एक्सक्रीशन इन प्लांट इज नॉट दैट मच इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द बोर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू। आपको ये छोटे क्वेश्चन में आ सकता है कि प्लांट्स एक्सक्रीशन कैसे करता है, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स ऑफ प्लांट्स के बारे में बताओ, बट फॉर यू टू नो अबाउट प्लांट्स दैट प्लांट्स डू द प्लांट्स एक्सक्रीट, अगर प्लांट्स एक्सक्रीट करते हैं तो वो क्या करते हैं, दैट इज रियली इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू नो। चलो आज हमारा ये चैप्टर तो कंप्लीट हो गया, अब हम करते हैं इसका रिवीजन। बिकॉज आज हमने बेसिकली एक्सक्रीशन खत्म कर दिया, बट आई हैव टू गिव यू द ओवरव्यू एंड द समरी ऑफ दिस चैप्टर, सो दैट जो मैंने आपको पढ़ाया या आपने जो भी पढ़ा है वो आपको याद भी है या नहीं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो चैप्टर का नाम है लाइफ प्रोसेसेस, ठीक है। लाइफ प्रोसेसेस होंगे किसमें? लाइफ में होंगे। ये होते कौन कौन से हैं? न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, एंड ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। लाइफ प्रोसेसेस आर द प्रोसेसेस दैट आर इंपॉर्टेंट फॉर अ लाइफ टू मेंटेन और सस्टेन देयर लाइफ, ठीक है। लाइफ प्रोसेसेस जिंदा चीजों में होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने जिंदा, लिविंग एंड नॉन लिविंग में डिफरेंसेस पढ़े थे, ठीक है। लाइफ प्रोसेसेस वो प्रोसेसेस होते हैं जो जिंदा चीजों में होते हैं। These are helpful for us to maintain and sustain the life. ये होते कौन कौन से हैं? Nutrition होता है। Nutrition मतलब useful nutrients को absorb करना। Nutrition में हमने पढ़ा था nutrition in plants, जिसमें हमने photosynthesis पढ़ा था। Nutrition in animals, जिसमें हमने holozoic nutrition के बारे में पढ़ा था। Types of nutrition पढ़े थे, autotrophic, heterotrophic, saprotrophic nutrition। इसमें तीनों type of nutrition की examples को पढ़ा था हमने। एंड लास्ट हमने अमीबा एंड पैरामीशियम में न्यूट्रिशन जो होता है होलोजोइक मोड में होता है वो कैसे होता है उसके बारे में भी पढ़ा था। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन क्या होता है? जो भी न्यूट्रिएंट्स हमने खाए हैं दे गिव अस एनर्जी, ठीक है, वो हमें एनर्जी देते हैं, और एनर्जी हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर हम एनर्जी नहीं प्रोड्यूस कर पा रहे हैं तो खाना खाने का क्या फायदा। थस रेस्पिरेशन इज एन इम्पॉर्टेंट प्रोसेस। देन हमने टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन को पढ़ा था, दैट वाज एनारोबिक एंड एरोबिक रेस्पिरेशन, कि एक एनारोबिक रेस्पिरेशन होती है, एक एरोबिक रेस्पिरेशन होती है। एक रेस्पिरेशन होती है जो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होती है, एक रेस्पिरेशन होती है जो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होती है। ओके लेट मी राइट यू कि न्यूट्रिशन में हमने क्या क्या पढ़ा था। न्यूट्रिशन में हमने पढ़ा था अमीबा, पैरामीशियम, प्लांट्स एंड एनिमल्स में जो जिस टाइप का न्यूट्रिशन होता है, ठीक है। इसमें हमने और क्या चीज पढ़ी थी? दैट वाज टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन, types of nutrition, ठीक है, types of nutrition। Now respiration में हमने सबसे पहले क्या पढ़ा? Respiration में हमने पढ़ा types of respiration, ठीक है।
फर्स्ट ऑफ ऑल तो रेस्पिरेशन का मतलब पढ़ा, रेस्पिरेशन का मतलब क्या है, प्रोसेस ऑफ ऑब्टेनिंग एनर्जी. ओके, इट कैन बी द एनर्जी कैन बी ऑब्टेन्ड बाय एनरोबिक एज वेल एज एरोबिक रेस्पिरेशन. ये टाइप्स भी हम डिटेल में रिवाइज करेंगे सो दैट आपको सारा चैप्टर एक ग्लांस में हो जाए रिवाइज. ठीक है, जो भी हमने इस चीज इस चैप्टर में पढ़ा है उसके बारे में. देन एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन में बेसिकली हमने ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ा था, क्योंकि एक्सक्रीशन के बेसिकली हमने टाइप्स नहीं पढ़े हैं. एंड देन इज ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन में ह्यूमन हार्ट के बारे में डिटेल में पढ़ा है, ब्लड वेसल्स के बारे में डिटेल में पढ़ा है एंड ब्लड के बारे में डिटेल में पढ़ा है. ऑन द अदर हैंड वी हैव रेड अबाउट जाइलम एंड फ्लोएम इन डिटेल. ठीक है, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट्स अब्सॉर्ब करने का प्रोसेस, रेस्पिरेशन द प्रोसेस ऑफ ऑब्टेनिंग एनर्जी फ्रॉम द न्यूट्रिएंट्स, एक्सक्रीशन, देखो न्यूट्रिशन को रेस्पिरेशन करके जो बाकी की चीजें बच रही दे आर द एक्सक्रीशन, उनको बाहर निकालना पड़ेगा हमें. ठीक है, अब ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन में बेसिकली क्या है, जो भी न्यूट्रिशन हमने लिया, जो भी न्यूट्रिएंट्स हमने लिए, जो भी हमारे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स बने, बेसिकली वो बॉडी के हर पार्ट में पहुंचने बहुत ही ज्यादा जरूरी है. अगर वो बॉडी के हर पार्ट में नहीं पहुंच रहे हैं तो द बॉडी विल हैव अनडिस्ट्रीब्यूटेड सप्लाई ऑफ एनर्जी एंड अदर थिंग्स. इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्टेशन. एंड ट्रांसपोर्टेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. सपोज करो आपकी बात करें, आप क्लास में कैसे बैठते हो हर रोज, जो बच्चा जिस रो में बैठा है उस रो में बैठता है, बट वो क्या करता है, वो रिवॉल्व रोटेशन करता है. बेसिकली जो फर्स्ट पे आज स्टूडेंट बैठा है वो कल को सेकेंड बेंच पे बैठेगा, जो सेकेंड पे है वो थर्ड पे, जो लास्ट पे है वो फर्स्ट पे बैठेगा, है ना. इस टाइप से हमारी ट्रांसपोर्टेशन होती है क्लास में. वो ट्रांसपोर्टेशन क्यों होती है, टू अवॉइड द डिफरेंसेस दैट आर क्रिएटेड बिटवीन द चिल्ड्रन, है ना. अब स्टूडेंट्स है, अगर एक ही बच्चा हर रोज फर्स्ट बेंच पे बैठेगा तो उसको टीचर की ज्यादा अटेंशन मिलेगी, उसको टीचर को अच्छे से सुनने को मिलेगा. और एक ही स्टूडेंट अगर हर रोज लास्ट पे बैठेगा तो धीरे धीरे उसकी क्या होती जाएगी, परफॉर्मेंस डाउन होती जाएगी. इसी टाइप में खाना बन तो कहाँ पे रहा है, खाना हम खा रहे हैं जो, ठीक है, वो हमारे स्टमक में डाइजेस्ट हो रहा है, इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट हो रहा है, बट इंटेस्टाइन से पूरी बॉडी में पहुंचना बहुत ज्यादा जरूरी है. एंड एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट की अगर बात करें तो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हमारे हर टिश्यू में, हर सेल में बन रहा है, वो किडनीज तक पहुंचना बहुत जरूरी है सो दैट किडनीज क्या कर सके, अल्टीमेटली इसको एक्सक्रीट आउट कर सके. ठीक है, जाइलम एंड फ्लोएम के बारे में हमने पढ़ा था कि जाइलम वाटर की ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है एंड फ्लोएम किसकी ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, फूड की ट्रांसपोर्टेशन में. नाउ अगर मैं बात करूं जाइलम की, वाटर हम डालते हैं रूट्स में, ठीक है, बट फिर भी सारे प्लांट को क्यों जरूरत होती है, क्योंकि पानी की जरूरत हर पार्ट को होती है. एज यू नो कि साइटोप्लाज्म में मेजर जो कंपोनेंट है दैट इज वाटर. चाहे प्लांट्स में ब्लड नहीं होता है बट प्लांट्स में सेल होते हैं, प्लांट्स के भी सेल्स में साइटोप्लाज्म होता है, प्लांट्स के को भी मतलब कि जिंदा रहने के लिए साइटोप्लाज्म रिटेन करना होता है एंड साइटोप्लाज्म को रिटेन करने के लिए पानी चाहिए होता है. इसीलिए अगर हम पानी नहीं देते हैं प्लांट्स को तो वो सूख जाते हैं. ओके, दिस इज द आंसर. नाउ लेट अस रीड अबाउट द न्यूट्रिशन इन डिटेल. नाउ न्यूट्रिशन में हमने पढ़ा था टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, इसमें हमने एग्जांपल्स पढ़े थे बैक्टीरियास एंड प्लांट्स का. ठीक है, नेक्स्ट इज हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन. हेटरोट्रॉफिक में हमने एग्जांपल्स पढ़े थे एनिमल्स की. ओके, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में भी दो टाइप्स ऑफ ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन थे, केमो ऑटोट्रॉफिज्म एंड फोटो ऑटोट्रॉफिज्म. ठीक है,
केमिकल्स से बैक्टीरिया खाना बना लेते हैं, उसको केमोटोट्रॉफिज्म बोलते हैं, एंड फोटो मतलब लाइट से प्लांट्स खाना बना लेते हैं, उसको क्या बोलते हैं, फोटो ऑटोट्रॉपिज्म या फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस और केमोसिंथेसिस वर्ड हम यूज करते हैं इनके लिए। नाउ हेटरोट्रॉफिक मतलब जो एनिमल या जो ऑर्गेनिज्म अपना फूड किसी और से ले रहा है, आइदर वो प्लांट से ले रहा है, आइदर वो एनिमल से ले रहा है, आइदर वो किसी से भी ले रहा है। अब हेटरोट्रॉफिक के टाइप्स हमने किए थे, दे वर द पैरासिटिक, सेप्रोट्रॉफिक एंड होलोजोइक। ठीक है, पैरासिटिक में आते थे लाइस, लाइस मतलब जुए। सेप्रोट्रॉफिक में आ गई थी हमारी फंजाई, एंड होलोजोइक में आ गए थे हमारे अमीबा, पैरामीशियम एंड ह्यूमन बींग्स। होलोजोइक के आगे भी टाइप्स होते हैं, वो क्या, वो कौन कौन से टाइप्स होते हैं वो हमें पता ही है, हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स एंड टॉप कार्निवोर्स। ठीक है, जा बेसिकली इसको हम क्या बोलते हैं, ओमनिवोर्स। ठीक है, ये हमने पढ़ा था न्यूट्रिशन में। नेक्स्ट हमने पढ़ा था न्यूट्रिशन में हमारे फोर प्रोसेसेस होते हैं किसी भी टाइप ऑफ न्यूट्रिशन को कंप्लीट करने के लिए। होलोजोइक, होलोजोइक में हमारा फर्स्ट आता है इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन एंड इजेशन। इंजेशन में हम क्या करते हैं, इंजेशन में वी इनटेक द फूड, डाइजेशन में जो फूड हमने खाया है वो डाइजेस्ट होके स्मॉल ब्रेक, स्मॉल पार्टिकल्स में ब्रेक होता है। एब्जॉर्प्शन में जो इंटेस्टाइन है, बेसिकली इंटेस्टाइन सेंड्स द न्यूट्रिएंट्स टू द ब्लड। एसिमिलेशन में ये हर एक सेल तक, हमारा जो फूड है हर एक सेल तक पहुंच रहा है, हर एक टिश्यू तक पहुंच रहा है एंड यूज्ड अप हो रहा है। एंड लास्ट इज इजेशन, जो चीजें अनडाइजेस्टिबल है, वेस्ट प्रोडक्ट है, वो क्या हो गई, इजेस्ट आउट हो गई। ठीक है, अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन के टाइप्स हैं एनारोबिक रेस्पिरेशन। एनारोबिक रेस्पिरेशन इज द रेस्पिरेशन दैट अकर्स इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हमने देखा था ओनली 2 एटीपीज आर फॉर्म्ड। ठीक है, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को तोड़ने पे 2 एटीपी बन रहे हैं। 2 एटीपी का मतलब आप लगा सकते हो 2 रुपए। ठीक है, और एरोबिक रेस्पिरेशन जो होती है वो होती है इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, मतलब कंप्लीट ऑक्सीजेशन, ऑक्सीडेशन, कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ फूड। इसमें क्या होते हैं, 36 एटीपीज फॉर्म्ड होते हैं। मतलब कहां पे 2 रुपए और कहां पे 36 रुपए, तो 36 एटीपीज आर वेरी मच मोर देन 2 एटीपीज। ठीक है, देन अब एनारोबिक रेस्पिरेशन की जो एग्जांपल थी, दे वर द बैक्टीरियास, बेसिकली बैक्टीरियास एंड ह्यूमन मसल्स। बैक्टीरियाज एंड ह्यूमन मसल्स में जो होती है दैट इज एनारोबिक रेस्पिरेशन इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन हो जाती है, एंड ह्यूमन बींग्स में बेसिकली हमारी एरोबिक रेस्पिरेशन होती है। अब ये चीज है कि एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन में क्या डिफरेंस है, क्यों इतने कम एटीपीज का डिफरेंस है, क्यों इतने कम एटीपीज का डिफरेंस है, बिकॉज देखो एनारोबिक में हमारी इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होती है, हमारे कार्बन हाइड्रेट से कुछ कोई अजीब से प्रोडक्ट बन जाते हैं, हमारे कार्बोहाइड्रेट से कुछ डिफरेंट प्रोडक्ट बन जाते हैं जो हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं होती है। एरोबिक रेस्पिरेशन में कंप्लीट ऑक्सीडेशन होती है,
जो भी मतलब कि प्रॉपरली टूट जाते हैं, और प्रॉपरली टूटने के बाद वो 36 ATPs, जैसे कि देखो अगर कोई बंदा वो प्रॉपरली पूरी शिद्दत से बहुत अच्छी तरीके का काम करे तो उसको ज्यादा पैसे मिलेंगे। ऑन द अदर हैंड अगर कोई बेकार सा काम करे, गंदा सा काम करे, तो उसको पैसे भी कम मिलेंगे। ठीक है, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन एनरोबिक एंड एरोबिक ऑक्सी एनरोबिक एंड एरोबिक रेस्पिरेशन।